यह बिल्ला बहुत कमजोर होता है। सामने वाले उसे देखकर हंसते हैं और यह रोने लगता है। ये उसी रात को सोचता है कि काश मेरी भी बॉडी होती, और अगले दिन यह जिम जाकर बॉडी बनाने का फैसला करता है। ये बहुत मेहनत करता है और जिम की सारी कसरत अपने पूरे मन से और दिल से करता है। प्रोटीन पीकर यह पुशअप करके दौड़ता है और फिर पुलअप मारकर टांगों की कसरत करता है और छाती की कसरत करके बॉडी को बना लेता है। आखिरकार वह अपनी मेहनत से बॉडी बनाने में सफल रहता है। जो लोग उसका मजाक उड़ा रहे थे वो उसे देखकर भाग जाते हैं। ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।